का 31st डे है, 31वां दिन है दोस्तों। आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ IDE एंड IPE के बारे में। दोस्तों हमने कल के लेसन में डे 30 के दिन हमने आई से ही शुरू होने वाले फोनिक साउंड्स की शुरुआत की थी और आज भी हम आई के से शुरू होने वाले फोनिक साउंड के बारे में सीखने वाले हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। दोस्तों फर्स्ट हमारा जो साउंड है वो है IDE। IDE फ्रेंड्स, ID हमने सीखा था आई के लेसन में। ID होता है इड, जो कि मैंने आपको सिखाया था। ID मीन्स इड होगा, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर ID के बगल में जैसे ही ई आएगा तो आई का साउंड क्या होगा, मैंने कल आपको सिखाया था। अगर ई आता है अंतिम में, एंड में, तो हम यहाँ पर जो आई होगा, आई का साउंड चेंज होकर क्या हो जाएगा, ओरिजिनल साउंड आई का ओरिजिनल साउंड क्या होता है, आई, ये है ओरिजिनल साउंड। तो हम इस आई को आई साउंड करेंगे और ये डी आइड, तो ये साउंड होगा आपका आइड। और ये ई मैंने कहा है आपको कि ये साइलेंट होता है, इसे कोई यूज़ नहीं करना हमें। तो आई डी इड होगा और अगर एंड में ई आता है तो ये क्या हो जाएगा, आइड। आई ओरिजिनल साउंड लेगा अपनी आई, और डी का साउंड ड, और ई साइलेंट। आपको समझना है, ई रहेगा तो आइड बोलना है, नहीं होगा तो इड बोलना है। तो फ्रेंड्स एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है ह आइड हाइड। एच का साउंड ह होगा और IDE इड, तो ह आइड हाइड, ह आइड हाइड। अगला है बी का साउंड ब आइड बाइड। अगला साउंड है W का साउंड होगा व आइड वाइड। अगला साउंड है एस का साउंड होगा स आइड साइड। अगला साउंड है ट आइड टाइड। और अगला साउंड है आर र आइड राइड। अगला साउंड है ये GL का साउंड होगा, प्रोनाउंस करोगे आप इसे GL को ग्ल, क्या करेंगे, ग्ल। तो GL का साउंड ग्ल आइड ग्लाइड। अगला है SL का साउंड होगा स्ल स्ल आइड स्लाइड। और आखिरी हमारा साउंड होगा प्र का साउंड होगा PR का साउंड होगा प्र आइड प्राइड। तो ये GL ग्ल, SL स्ल, PR प्र। तो हमने फ्रेंड्स ये देख लिया है। फर्स्ट IDE साउंड, ह आइड हाइड, ब आइड बाइड, W आइड वाइड, S आइड साइड, ट आइड टाइड, R का साउंड र आइड राइड, GL ग्ल आइड ग्लाइड, स्ल आइड स्लाइड, प्र आइड प्राइड। फ्रेंड्स हमारा अगला साउंड है वो है IPE। IP का साउंड होगा, वो हमने सीखा था इप। तो IPE क्या होगा, आई, लॉन्ग साउंड करना आपको, आई का आई पूरा लॉन्ग खींचना है, आइप। ई एंड में आया तो ये क्या हो गया, आइप। यहाँ पर नहीं था तो ये होगा इप। ये मैं आपको फ़र्क दिखा रहा हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज होगे। हमने आई के लेसन में ये सीखा था और आज हम सीख रहे हैं IPE। तो दोनों को में कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए मैं दोनों ही लिख रहा हूँ यहाँ पर। वैसे हम सीख रहे हैं ये साउंड, ये हमने सीख लिया है। फ़र्क ये है, यहाँ पर ई होगा तो ये आइप साउंड करेंगे और नहीं होगा तो इप साउंड करेंगे। तो फर्स्ट एग्जांपल है प आइप पाइप, पी का साउंड प, W का साउंड होगा व आइप वाइप। अगला साउंड होगा R का साउंड होगा र आइप राइप। अगला है H का साउंड होगा ह आइप हाइप।
और लास्ट साउंड हमारा होगा SW, स्व, स्वाई, स्वाइप। फर्स्ट साउंड हमारा है PI, पाइप, WI, वाइप, RI, राइप, HI, हाइप एंड स्वाइप, स्वाइप। तो फ्रेंड्स हमने ये भी कंप्लीट कर लिया है। हमारा दो साउंड यहाँ पर था, एक था IDE एंड IPE, IDE, आइड एंड IP, आइप। एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है ग्लाइड एंड पाइप, ग्लाइड एंड पाइप। I glide on pipe, I glide on pipe। सेकेंड एग्जाम्पल है हाइड, स्लाइड, हाइड, स्लाइड, हाइड बाय द स्लाइड, हाइड बाय द स्लाइड। थर्ड एग्जाम्पल है राइड, वाइड एंड साइड, राइड, वाइड, साइड, राइड ऑन अ वाइड साइड, हाइड, पाइप एंड साइड। फोर्थ एग्जाम्पल है ही हाइड ऑन अ पाइप साइड, ही हाइड ऑन अ पाइप साइड। आखिरी एग्जाम्पल हमारा है ही हैज़ प्राइड, ही हैज़ प्राइड। तो फ्रेंड्स आज का लेसन ख़त्म होता है यहीं पर। हमने 31st डे का लेसन कंप्लीट कर लिया है और आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें